यहाँ पे कुकिंग कर रही है टिया और बनाना पील कर रही है। टिया को लगी है भूख तो टिया खाएगी बनाना। टिया बनाना खाओगे ना? वेरी गुड। और क्या आप कटोगे? इनको भी कुछ दे दो खाने के लिए, ये बेचारी भूखी बैठी है। बेबी को भी कुछ दो। बेबी के लिए फ्रिज में दूध रखा होगा, निकालो। निकाल लो। आराम से आराम से। सॉरी, जो सामान एक्स्ट्रा है उसको यहाँ पे रख दो अंदर, जिसका जरूरत नहीं है ना इसके अंदर रख दो। ये स्टोरेज है ना यहाँ पर, हाँ, ताकि आपको सामान नहीं गिरे। ठीक है, ये वेरी गुड। रख दो। आमलेट बनाओगे ना अभी? चलो आमलेट बनाने के लिए रख दो, जल्दी से बना दो आमलेट। और बेबी के लिए फ्रिज से मिल्क लगा के दे दो। ये लो। यहाँ रखा है आमलेट और बेबी पी रहा है मिल्क। उसके हाथ पकड़ा दी। अरे वाह, वेरी गुड। हमारा आमलेट बन के रेडी हो गया। क्या बना रहे हो? आमलेट। चलो देखे आपका आमलेट कहाँ पे बन रहा है। अरे वाह, वेरी गुड। ये चढ़ा टिया का आमलेट। और यहाँ पे बर्तन धुल लेंगे। यहाँ पे टिया का रखा है फ्रिज, इसमें देखो एप्पल जूस रखा है, मिल्क रखा है छोटा सा, इसमें नीचे वेजिटेबल्स रखे हैं। बन गया? बना बना बना। ये तो हम इसको पलट पलट के बनाएंगे। गिराना मत। तो आमलेट बनाने के बाद हमें भूख लगेगी तो हम थोड़ा सा फ्रेंच फ्राइज खाएंगे। ये हमारा आमलेट बनकर रेडी हो गया। जल्दी जल्दी प्लेट में निकालो। वेरी गुड। ये देखिए कितना अच्छा आमलेट बनाया टिया ने। अरे वाह टिया, क्या बात है, वेरी गुड। ये टिया ने मुझे आमलेट बना के दे दिया। अब टिया काट रही है। क्या लिए टिया? करेला। करेला? करेला बनाओगे? करेला काटोगे? काटोगे, ठीक है। वेरी गुड। यहाँ पे हमारा करेला कट रहा है। जे कट गया। तो यहाँ पे टिया ने मुझे दिया है आमलेट बनाकर ये वाले किचन सेट में। अब टिया काट रही है ऑरेंज। टिया बनाएगी ऑरेंज जूस। अरे वाह, वेरी नाइस। ये देखिए फ्रिज से निकाल रही है कुछ। क्या निकाल रहा है टियो? ग्लास। अरे वाह, फ्रिज से निकल रही है ग्लास, उसमें मिलेगा हमें ऑरेंज जूस। ये अरे वाह, वेरी गुड, निकल आया। ऑरेंज जूस बन गया। अरे वाह, वेरी गुड। ये मेरे लिए ऑरेंज जूस, मुझे मिला है आमलेट और ऑरेंज जूस। और टिया ने मुझे दिया बर्गर, पॉपकॉर्न, स्माइली आइसक्रीम, पिज्ज़ा, फ्रेंच फ्राइज। ये सब भी मुझे मिला हुआ है फास्ट फूड में। बेबी ने ली है बोतल, बोतल से दूध पी रहा है। यहाँ पे 2 लेमन रखे हैं, मिल्क है, मिल्क पी रहा है। तो यहाँ पे मेरा रखा हुआ है ऑरेंज जूस और आमलेट। तो मैं खाऊंगी इसको और पीऊंगी। थैंक यू टिया। टिया थैंक यू।